अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम बनाने जा रहे हैं फोंडेंट बटन्स, जिसके लिए हमें ये टूल्स चाहिए होंगे। और इन टूल्स को अवेलेबल करने के बाद आपको फोंडेंट को अच्छे से सॉफ्ट करना है और ऐसे रोल करना है। इसको रोल करने के बाद आपको कोई भी आपकी नोजल टिप्स जो होती हैं, जो हम पाइपिंग बैग में यूज़ करते हैं, उसकी बैग से हम लोग इसको अच्छे से कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरह हम लोग इसको परफेक्ट सर्कल शेप के लिए हमें ये इसकी बैग चाहिए होगी। और इसको हम कट करने के बाद इसके एजेस जो हैं वो अच्छे से क्लीन करेंगे। नोज़ल साइज़ आप अपने डिज़ायर साइज़ के मुताबिक लीजिएगा। अगर आपको बिग साइज़ में बटन्स चाहिए तो आप बड़ी नोज़ल लेंगे, अगर आपको स्मॉल साइज़ में बटन्स चाहिए तो आप स्मॉल नोज़ल लेंगे। सो आप इस हिसाब से अपनी नोज़ल जो है वो सिलेक्ट करेंगे। मुझे शर्ट थीम केक पे लगाना था, इसलिए मुझे बड़े साइज़ में इसके बटन्स चाहिए थे, जिसके लिए मैंने बिग नोज़ल ली। अब हम इसके आउटर कॉर्नर जो है वो इनको राउंड करने के लिए ये वाला अपना फोंडेंट टूल लेंगे, जिससे हमारी शेप जो है ये बिल्कुल एक्यूरेट आएगी। बटन्स ऐसे जैसे आप देख रहे हैं, इसको हम ऐसे सर्कल में घुमाएंगे तो ये बिल्कुल राउंड शेप हो जाएगी इसकी। और उसके बाद इसके मिड में होल्स करने के लिए भी अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि आपको किस टाइप का टूल चाहिए होगा। इसके मिड में हम फोर होल्स करेंगे फॉर अ परफेक्ट बटन लुक। आपको इसके आउटर कॉर्नर तब तक राउंड शेप में देने हैं जब तक आपकी डिज़ायर शेप आपको मिल नहीं जाती और परफेक्ट बटन लुक आपको नज़र नहीं आ जाती। अब तब तक इसको अच्छे से सर्कल शेप में घुमाते रहेंगे। और ये हमारे बटन जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। अब इसके बाद हम इन होल्स को मज़ीद थोड़ा बड़ा करेंगे फॉर परफेक्ट बटन लुक। तो हमें इनके होल्स को थोड़ा बड़ा करने की ज़रूरत है, तो हम इनको इस फोंडेंट टूल से थोड़ा और बड़ा कर देंगे। मेकिंग का काम हमारा कंप्लीट हो चुका है, तो अब हम पेंटिंग की तरफ आते हैं। हम लोग गोल्ड डस्ट को ऑयल में मिक्स करके ये मिक्सचर बना लेंगे और इसको हम अपने बटन्स के ऊपर अप्लाई कर देंगे। और हाँ, यहाँ एक बात और कि अगर किसी व्यूअर ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। थैंक यू। So this is our final look. Hope you guys like it. Thanks for watching.